ये अंधा ठेले पर नोट से बनी कौन में मूंगफली डालकर बेच रहा होता है। तभी लड़की देकर कहती है, अरे ये मूंगफली वाले 500 के नोट में मूंगफली डालकर बेच रहा है। लगता है इससे अंधे को पता नहीं कि पेपर के जगह नोट में दे रहा है। चलो हम लोग इसके पूरे ठेले खरीद लेते हैं। फिर ये दोनों ठेले खरीदने की कीमत पूछते हैं। तभी मूंगफली वाले 50,000 रुपए बताता है। तभी ये दोनों सुनकर शॉक हो जाते हैं। तभी लड़की कहती है, ले लेते हैं यार, 1 लाख बगल में रखा है। तब मूंगफली वाले से ठेले खरीद लेते हैं। फिर आगे इन दोनों के साथ जो हुआ उसे देखकर आप हैरान हो जाओगे। वे देखने से पहले आप लोग लड़कियों के लिए खूब भर भर के लाइक और सब्सक्राइब करते हो, लेकिन आज देखते हैं कौन कौन इस मेहनती पिता के लिए लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और कमेंट में पापा के लिए यह इमोजी सेंड करते हैं। तभी ठेले वाले हंसकर कहता है, वह जो ठेले पर नोट थी सारी नकली थी।